Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum class. Today in this lecture we will discuss and learn about fish scale and its various types, and we will also discuss about scaleless fishes. The scale can be defined as a small rigid plate that grows out of the skin of an animal to provide protection. The skin of most fishes is covered with these protective scales, which can also provide effective camouflage through the use of reflection and coloration, as well as possible hydrodynamic advantages. And the term scale is derived from the old French word scale, meaning a husk. यानी एक छिलका जैसे कोई होता है, कोई बाहर वाला होल होता है, तो स्केल वर्ड स्केल से निकला है, ओल्ड फ्रेंच वर्ड से, जिसका मतलब क्या है, हस्क. और इसमें एक वर्ड यूज़ हुआ कैमोफ्लाज, कैमोफ्लाज मीनिंग दैट टू ब्लेंड विद द सराउंडिंग्स, और वी कैन से दैट कवरिंग एन एनिमल सो दैट इट कैन ब्लेंड विद इट्स सराउंडिंग्स. यानी किसी भी एनिमल की ऐसी कवरिंग जिससे वो अपने एनवायरनमेंट के साथ मिक्सअप हो जाए, उसकी पहचान ना हो पाए, पता ना उसका चल पाए. तो ये रिफ्लेक्शन के थ्रू जो है, या कलरेशन इसकी इस तरह की होती है कि इसका ये कैमोफ्लाज में जो है वो हेल्प करते हैं फिश के स्केल्स. इसी तरह से दे आल्सो प्रोवाइड हाइड्रोडायनेमिक एडवांटेजेस. नाउ वी विल डिस्कस अबाउट हाइड्रोडायनेमिक्स. हाइड्रोडायनेमिक्स इज अ ब्रांच ऑफ फिजिक्स दैट डील्स विद द मोशन ऑफ फ्लूइड्स एंड द फोर्सेस एक्टिंग ऑन सॉलिड बॉडीज इमर्ज्ड इन द फ्लूइड्स एंड इन मोशन रिलेटिव टू देम. देयर इज अ वेरिएशन ऑफ स्केल्स अमंग वेरियस ग्रुप्स ऑफ फिशेस. Scales vary enormously in size, shape, structure and extent, ranging from strong and rigid armor plates in fishes such as shrimp fishes and box fishes to microscopic. Scales are absent in some fishes like eels and angler fishes. The morphology of a scale can be used to identify the species of fish it came from. Because different species have different types of scales, like most bony fishes are covered with the cycloid scales, for example salmon and carp, and fish with the tenoid scales include perches, fish with the gainoid scales include sturgeons and cars, etc., while cartilaginous fishes like sharks, skates and rays are covered with placoid scales. Some species are covered instead by scutes and other have no outer covering on part or all of the skin. Fish scales are the part of the fish's integumentary system. Integumentary system comprises the skin and its appendages, acting to protect the body from various kinds of damage, such as loss of water or damage from outside. And the integumentary system includes the hair, scales, feather, hooves and nails, etc. of many animals. But in case of fish body, the scales of fishes are also included in the integumentary system of the fish. Now we will discuss about the origin of scales. The scales of fishes are derived from the mesenchymal cells of the dermis. Or we can say that they are derived from the mesoderm layer of the dermis, which distinguish them from reptilian scales. The same genes involved in tooth and hair development in mammals are also involved in scale development in fishes. Yani wo genes jo ke hamare danton ki ya hair ki development karti hain mammals ki, wohi same genes jo hain fish ke andar scale ki development kar rahi hoti hain. डर्मल टेंटिकल्स की अगर हम बात करें तो डर्मल टेंटिकल्स क्या होते हैं? द प्लेकॉइड स्केल्स ऑफ कार्टिलेजिनस फिशेज आर आल्सो कॉल्ड एज डर्मल टेंटिकल्स. जो कार्टिलेजिनस फिशेज हैं, जैसे शार्क्स वगैरह हैं, तो उनके प्लेकॉइड स्केल्स को डर्मल टेंटिकल्स भी कहा जाता है, बिकॉज दे आर स्ट्रक्चरली होमोलोगस विद वर्टिब्रेट टीथ. हाउ दे आर होमोलोगस विद द वर्टिब्रेट टीथ? बिकॉज दे आर सिमिलर इन स्ट्रक्चर एंड एवोल्यूशनरी ओरिजन, बट दे आर नॉट सिमिलर इन फंक्शंस. यानी ये स्ट्रक्चर में और एवोल्यूशनरी ओरिजन में बिल्कुल ऐसे ही हैं जैसे वर्टिब्रेट्स के टीथ होते हैं, तो इनकी स्ट्रक्चर बिल्कुल मिलती जुलती है. दैट्स वाई दे आर नेम्ड एज डर्मल डेंटिकल्स. इट हैज़ बीन सजेस्टेड दैट द स्केल्स ऑफ बोनी फिशिज आर सिमिलर इन स्ट्रक्चर टू टीथ, बट दे प्रोबेबली ओरिजिनेट फ्राम डिफरेंट टिशू.
तो जो बोनी फिशेज के स्केल्स भी हैं, जो जैसे मॉडर्न फिशेज हैं, रोहू है या दूसरी फिशेज हैं, तो इनके भी जो स्केल्स हैं उनको टीथ के इक्विवेलेंट ही माना जाता है कि ये सिमिलर हैं तकरीबन टीथ की तरह ही, बट दे प्रोबेबली ओरिजिनेट फ्रॉम डिफरेंट टिश्यू, लेकिन इनका टिश्यू जो है वो मे भी डिफरेंट हो सकता है। मोस्ट फिश आर आल्सो कवर्ड इन अ लेयर ऑफ म्यूकस और सलाइन विच कैन प्रोटेक्ट अगेंस्ट पैथोजेंस सच एज बैक्टीरिया, फंजाई एंड वायरसेस एंड रिड्यूस सरफेस रेजिस्टेंस व्हेन द फिश स्विम्स। तो अक्सर फिश के अंदर या उसकी स्किन के ऊपर जो है वो म्यूकस या स्लाइमी लेयर भी पाई जाती है इन एडिशन टू स्केल्स। अक्सर में स्केल्स नहीं होते तो उनके स्किन पे म्यूकस जस्ट होता है। अक्सर में क्या होता है, स्केल्स के ऊपर भी इवन स्लाइमी लेयर पाई जाती है, तो उससे क्या होता है कि वो रिडक्शन जो है, या जब स्विमिंग फिश कर रही होगी तो उसको कम से कम वाटर रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ेगा और फिश जो है वो फास्ट स्विम कर सकती है। इसी तरह से जितने भी पैथोजेंस हैं, बैक्टीरिया, फंजाई या वायरसेस, तो उससे भी फिश को प्रोटेक्शन मिलेगी, वो फिश की स्किन पर अटैक नहीं कर पाएंगी, क्योंकि अक्सर स्केललेस फिशेज के ऊपर ही क्या होता है, म्यूकस या स्लाइमी लेयर पाई जाती है। सो इन द लास्ट स्लाइड वी हैव डिस्कस्ड दैट द स्केल्स ऑफ कार्टिलेजिनस फिशेज लाइक शार्क्स एटसेट्रा आर आल्सो नोन एज डर्मल डेंटिकल्स। तो डर्मल डेंटिकल्स इसलिए उन्हें कहा जाता है क्योंकि वो वर्टिब्रेट के तीत के क्या हैं, होमोलोगस हैं। तो अब वो वर्टिब्रेट का तीत जो है, जैसे ह्यूमन का तीत आपको यहाँ पे दिखाया गया है, तो इसके भी ऐसे ही कंपोनेंट्स हैं जैसे शार्क्स के जो हैं वो स्केल्स के होते हैं। जैसे इसमें अब आउटर लेयर आप ये देख सकते हैं इनेमल की है, फिर उसके नीचे जो लेयर है दैट इज़ डेंटीन। ये दोनों शार्क के जो हैं स्केल्स उसमें पाई जाती हैं जब वो ग्रो कर रहे होते हैं इवन। तो इसके बाद फिर पल्प कैविटी जो है ऐसे ही, जैसे यहाँ पे आप पल्प ये देख सकते हैं वर्टिब्रेट के तीत में, तो उसमें भी पल्प कैविटी पाई जाती है जिसमें ब्लड वेसल्स और नर्व्स जो हैं वो उसके अंदर पाई जाती हैं, जो कि पल्प कैविटी में एंटर हो रही होती हैं। और इस पल्प के अंदर जो हैं बहुत सारे ओडोंटोब्लास्ट पाए जाते हैं, डेंटीन फॉर्मिंग सेल्स यानी पाए जाते हैं, एंड देयर आर आल्सो फाइन कैनेलिकुलाई अराइज फ्रॉम पल्प कैविटी एंड रीच द डेंटीन। तो वो डेंटीन तक पहुंचती हैं। तो यानी ये स्ट्रक्चर जो है एक ह्यूमन टीथ की, वो जो शार्क का जो स्केल है उससे बहुत ज़्यादा रिजेंबल करती है स्ट्रक्चरली, दैट्स वाई इट इज़ नोन एज शार्क के स्केल्स को हम क्या कह देते हैं, डर्मल डेंटिकल्स का भी नाम देते हैं। देयर आर फोर डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्केल्स विच आर प्रेजेंट इन डिफरेंट ग्रुप्स ऑफ फिशीज, लाइक दीज आर प्लेकॉइड स्केल्स, गेनॉइड स्केल्स, कॉस्मॉइड स्केल्स एंड लेप्टॉइड स्केल्स। लेप्टॉइड स्केल्स एग्जिस्ट इन टू डिफरेंट फॉर्म्स एंड दीज आर साइक्लाइड स्केल्स एंड टीनाइड स्केल्स। टीनाइड स्केल्स आर प्रेजेंट इन बास फिश एंड साइक्लाइड स्केल्स आर प्रेजेंट इन सालमन फिशेज, वाइल द गेनॉइड स्केल्स आर प्रेजेंट इन गार फिशेज एंड प्लेकॉइड स्केल्स आर प्रेजेंट इन शार्क्स। प्लेकॉइड स्केल्स हैव ट्राइडेंट स्पाइन विच यू कैन सी हियर, यानी ये तीन शाखों वाला इसका स्पाइन होता है जो इसकी खास पहचान है। नाउ अ क्वेश्चन अराइजेज, वाई डू फिश हैव स्केल्स? द प्राइमरी पर्पज ऑफ स्केल इज़ टू गिव द फिश एक्सटर्नल प्रोटेक्शन। एंड सेकेंड क्वेश्चन इज हाउ मैनी टाइप्स ऑफ स्केल्स आर देयर? देयर आर फोर मेन काइंड ऑफ स्केल्स एंड न्यूमरस वेरिएशंस एग्जिस्ट इन ईच काइंड, एंड दीज फोर टाइप्स आर प्लेकॉइड स्केल्स, कॉस्मॉइड स्केल्स, गेनॉइड स्केल्स एंड द फोर्थ वन इज लेप्टॉइड स्केल्स, जिसकी आपको यहाँ पे दो और जो हैं वो कैटेगरीज के नाम लिखे हुए हैं, साइक्लाइड और टीनाइड स्केल्स। तो प्लेकॉइड स्केल्स का आपको जैसे पहले बताया शार्क्स रेज में पाए जाते हैं, कॉस्मॉइड स्केल्स जो हैं ये लंग फिशेज और फॉसल फिशेज में पाए जाते हैं, गेनाइड स्केल्स जो बिकर्स, बोफिन, पैडल फिशेज, गार्स और स्टर्जन्स वगैरह में पाए जाते हैं, और साइक्लाइड और टीनाइड स्केल्स जो हैं ये मॉडर्न बोनी फिशेज के अंदर पाए जाते हैं। यानी प्लेकॉइड स्केल्स जो हैं दे आर द मोस्ट प्रिमिटिव टाइप ऑफ स्केल्स इन फिशेज, और साइक्लाइड और टीनाइड स्केल्स जो हैं दे आर द मॉडर्न टाइप ऑफ स्केल्स अमंग फिशेज। यानी ये जो बोनी फिशेज हैं, मॉडर्न फिशेज हैं, उनके अंदर ये पाए जाने वाले स्केल हैं, और ये रिसेंट टाइप ऑफ स्केल्स हैं, यानी ये प्रिमिटिव स्केल की टाइप नहीं है बल्कि ये रिसेंटली इमर्ज्ड हुए हैं। सो द फिश स्केल वेरी अमंग डिफरेंट ग्रुप्स ऑफ फिशेज अकॉर्डिंग टू देयर एक्टिविटी। It is interesting to think about the lifestyle and habitat of a fish, then look at its scales. It is not always the case, but fast swimming sharks usually have overlapping denticles, but the slow swimming sharks often have non-overlapping scales. यानी जो फास्ट स्विमिंग शार्क्स हैं उनके अंदर जो स्केल्स होंगे वो क्या हैं, ओवरलैपिंग होंगे। जो ज़्यादा फास्ट स्विमर नहीं हैं
जो स्लो स्विमर हैं या नॉर्मल स्विमर हैं उनके अंदर नॉन ओवरलैपिंग स्केल्स पाए जाते हैं, एक जनरल यानी परसेप्शन है, ये हमेशा ऐसा केस नहीं होता है। द सेकेंड क्वेश्चन इज और ऑल स्केल्स ऑफ द सेम साइज, क्या तमाम जो स्केल्स होते हैं वो एक साइज़ के ही होते हैं? तो इसका आंसर क्या है? नो, स्केल साइज वेरी ग्रेटली बिटवीन स्पीशीज, सम फिशीज सच एज द फ्रेश वाटर ईल्स हैव टाइनी एम्बेडेड स्केल्स, फिशीज सच एज द ट्यूनास हैव वेरी टाइनी स्केल्स ऑफन फाउंड इन डिस्क्रीट एरियाज ऑफ द बॉडी, एंड मैनी फिशीज सच एज द कोरल स्नैपर्स हैव मीडियम साइज स्केल्स, वेयर एज द स्केल्स ऑफ अदर सच एज द टार्पन मेगालोप्स सिप्रिनॉइड्स आर लार्ज इनफ टू बी यूज इन ज्यूलरी, द स्केल्स ऑफ द इंडियन महासीर टोरटोर आर नोन टू रीच ओवर 10 सेंटीमीटर इन लेंथ। अब महासीर जो है ये पाकिस्तान की कौमी जो है वो मछली भी है। जैसा कि हमने लास्ट स्लाइड में डिस्कस किया था कि फ्रेश वाटर ईल्स जो हैं दे हैव वेरी स्मॉल एम्बेडेड स्केल्स, सो द ईल्स डू हैव स्केल्स बट दीज आर एम्बेडेड विद इन देयर थिक स्किन सो दैट दे हैव अ स्मूथ एंड स्लिपरी सरफेस। अब इसकी ये जो स्किन है ईल की, आप फ्रेश वाटर ईल यहाँ पे देख सकते हैं, इसके अंदर स्केल बहुत माइन्यूट या टाइनी स्केल्स होते हैं जो कि एम्बेडेड किए होते हैं, जिसकी वजह से इसकी स्किन जो है बाहर से स्मूथ और स्लिपरी नज़र आ रही होती है और वो इसको स्विम करने में हेल्प करती है फ्रेश वाटर ईल को। तो यानी डिफरेंट फिश स्पीशीज़ के अंदर स्केल साइज़ जो है वो डिफरेंट हो सकता है। इफ़ वी टॉक अबाउट द स्केल्स ऑफ ट्यूना फिश, ऑल ट्यूना स्पीशीज हैव स्केल्स बट दीज स्केल्स आर सो स्मॉल ओवर मोस्ट ऑफ द बॉडी एज टू बी नियरली इनविजिबल। अब ये इतने यहाँ पे देखें इसकी बॉडी पे स्मॉल स्केल्स हैं कि ये आपको आम नेकड आई से इतने नज़र नहीं आ रहे हैं, इनविजिबल हैं। एंड प्रोमिनेंट स्केलिंग अपीयर्स ओनली अराउंड द हेड, ऑन द चीक्स एंड इन अ ट्राइंगुलर एरिया ऑन ईच साइड ऑफ द बॉडी नियर द हेड। अब इसके हेड के पास जो ये ट्राइंगुलर एरिया बन रहा है यहाँ पे भी जो है स्केल तो विजिबल हैं और इसके हेड के पास भी स्केल विजिबल हैं, चीक्स के पास भी विजिबल हैं, लेकिन जो बाकी बॉडी है वहाँ पे स्केल विजिबल नहीं है। हालांकि ये स्केल्स को रखती है, इसकी पूरी बॉडी पे स्केल्स होते हैं और इसकी तमाम स्पीशीज़ के अंदर स्केल्स पाए जाते हैं। इन दिस स्लाइड यू कैन सी द इमेज ऑफ कोरल स्नैपर फिशेज एंड देयर स्केल्स। कोरल स्नैपर फिशीज़ हैव मीडियम साइज स्केल्स एंड दीज स्नैपर्स बिलोंग टू द फैमिली ऑफ पर्सी फॉर्म फिश लुटजैनिडे, मेनली मेरीन बट विद सम मेंबर्स दे आर इनहेबिटिंग द एस्चुरीज फीडिंग इन फ्रेश वाटर। द फैमिली इंक्लूड्स अबाउट 113 स्पीशीज, सम आर इम्पोर्टेंट फूड फिश, वन ऑफ द बेस्ट नोन इज़ द रेड स्नैपर। स्नैपर्स इनहेबिट ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल रीजन्स ऑफ ऑल ओशंस, सम स्नैपर्स ग्रो अप टू अबाउट 1 मीटर इन लेंथ, हाउएवर वन स्पेसिफिक स्नैपर द क्यूबीरा स्नैपर ग्रोज अप टू 5 फीट इन लेंथ। सो इन दिस स्लाइड यू कैन सी द इमेज ऑफ अ टर्पन फिश हुज स्केल्स आर यूज इन ज्वेलरी ऑल ओवर द वर्ल्ड। क्योंकि इसके स्केल्स काफ़ी बड़े साइज़ के होते हैं जिसको ज्वेलरी में इस्तेमाल किया जाता है, फीमेल के नेकलेस या कोई और जो है फीमेल्स की जो ज्वेलरी है आइटम्स उनमें ये इस्तेमाल किए जाते हैं। टर्पन्स आर लार्ज फिश ऑफ द जीनस मेगालोप्स, वन स्पीशीज इज नेटिव टू एटलांटिक। टर्पन्स पोजेस शाइनी सिल्वरी स्केल्स दैट कवर मोस्ट ऑफ देयर बॉडीज एक्सक्लूडिंग द हेड, दे हैव लार्ज आईज। इन दिस स्लाइड यू कैन सी द इमेज ऑफ अ महासीर फिश। महासीर इज़ द कॉमन नेम यूज फॉर द जेनरा तोर एंड द फैमिली सिप्रिनिडी। महासीर्स हैव लार्ज थिक स्केल्स, पावरफुल जॉज एंड प्रोट्रूजिबल समटाइम्स वेरी फ्लैशी लिप्स एडेप्टेड फॉर टेकिंग फूड फ्रॉम द बॉटम। अमंग द लार्जेस्ट ऑफ इंडियन रिवर फिशीज महासीर अटेन अ मैक्सिमम साइज ऑफ सम 2 मीटर विद अ वेट ऑफ अबाउट 90 kg। तो ये आप महासीर देख सकते हैं, इसके काफ़ी लार्ज स्केल्स होते हैं साइज़ के। तो हम चूंकि ये सारी जितनी भी स्लाइड्स डिस्कस कर रहे हैं हम इसमें फ़िश के स्केल्स का साइज़ देख रहे थे कि ये स्मॉलेस्ट टाइनी भी हो सकते हैं, टाइनी से लेकर लार्जेस्ट साइज़ के भी हो सकते हैं, और इनको डिफरेंट जो है वो पर्पसेस के लिए भी यूज़ किया जाता है, जैसे ज्वेलरी में भी स्केल्स का यूज़ होता है। नाउ इन केस ऑफ बोनी फिशेज द ग्रोथ रिंग्स अपीयर ऑन द स्केल्स एंड वी कैन डिटरमिन द एज ऑफ अ फिश बाय काउंटिंग दीज ग्रोथ रिंग्स।
As a cycloid and tenoid scales increase in size, growth rings called circuli becomes visible. These rings look a little like the growth rings in the trunk of a tree. तो अब ये देखें यहाँ पे ये जो इमेज आपको नीचे दिखाया गया है इसमें आप सर्कुलाई ये देख सकते हैं जो सर्कुलर फॉर्म में बनती जा रही हैं इसके अंदर रिंग्स. तो सर्कुलाई जो हैं ये अल्टीमेटली जो हैं फिर एनुलाई में जो हैं वो विजिबल इसमें अपीयर हो जाएंगे जब कूलर मंथ्स जो हैं वो आएंगे. तो इसकी ग्रोथ जो है वो सर्कुलाई की बहुत स्लो हो जाएगी और सर्कुलाई बहुत ज़्यादा क्लोज हो जाएंगे तो एक बैंड छोड़ जाएंगे. उस बैंड को क्या कहा जाएगा? एनुलाई. जैसे ये एनुलाई आप यहाँ पे देख सकते हैं. तो ये एनुलाई को काउंट करते हुए जो है फ़िश की एज मालूम की जा सकती है और फिशरी बायोलॉजिस्ट इस तरीके से फ़िश की एज को मालूम कर रहे होते हैं. सो एज ए साइक्लाइड एंड टीनाइड स्केल्स इंक्रीज इन साइज ग्रोथ रिंग्स कॉल्ड सर्कुलाई बिकम्स विजिबल. दीज रिंग्स लुक अ लिटल लाइक द ग्रोथ रिंग्स इन द ट्रंक ऑफ अ ट्री. जैसे हम दरख्त की एज मालूम कर सकते हैं वहाँ पे हर साल रिंग्स ग्रोथ रिंग्स बनती हैं, ऐसे ही फिश के अंदर भी ग्रोथ रिंग्स बनती हैं. ड्यूरिंग द कूलर मंथ्स ऑफ द ईयर द स्केल ग्रोज मोर स्लोली एंड द सर्कुलाई आर क्लोजर टुगेदर लीविंग अ बैंड कॉल्ड एन एनुलस. बाय कॉन्टिन्यूइंग द एनुलाई इट इज़ पॉसिबल टू एस्टिमेट द एज ऑफ द फिश. दिस टेक्निक इज़ एक्सटेंसिवली यूज बाय फिशरीज बायोलॉजिस्ट. Scale types of bony fishes are two types of scales. These are the cycloid and tenoid scales. Cycloid scales are thin, flexible and overlapping and they grow as fish grows. In some species scales show growth rings with spring and summer rings well separated, little growth in winter. And they can use the rings to determine the age or growth rate of a fish. और इस ग्रोथ रिंग के अंदर आप दरमियान वाला जो इसका पोर्शन है उसको फोकस कहा जाता है. ये भी देख सकते हैं कि ये फोकस है, ये एनुलाई है और ये सर्कुलाई है इसके जो बन रहे हैं. नाउ अ क्वेश्चन अराइजेज, कैन अ फिश हैव मोर देन वन टाइप ऑफ स्केल? यस ऑफ कोर्स. सम स्पीशीज ऑफ फ्लैट फिशेज फॉर एग्जाम्पल फ्लाउंडर्स सोल्स एटसेट्रा हैव टीनाइड स्केल्स ऑन द आई साइड ऑफ द बॉडी and cycloid scales on the blind side. The second question is, can scale type vary with sex? Yes. In some species of flat fishes, males have tenoid scales and the females have cycloid scales. अब अगर हम पहले question को देखें तो flat fishes जो हैं जैसे flounders हैं soles हैं तो इनके अंदर टीनाइड स्केल्स आई साइड की तरफ होते हैं और साइक्लाइड स्केल्स ब्लाइंड साइड की तरफ होते हैं. यानी यहाँ पर टीनाइड स्केल्स होंगे और बाकी स्केल्स जो हैं ये बैक साइड पे यानी कि जो ब्लाइंड साइड है वहाँ पे सारे जो हैं वो कौन से स्केल्स पाए जाएंगे? साइक्लाइड स्केल्स. और दूसरा क्वेश्चन है कि फ्लैट फिशेज़ के अंदर ही कुछ ऐसी स्पीशीज़ भी हैं जिनमें मेल जो होता है वो टीनाइड स्केल रखता है. यानी जैसे अब ये मेल है तो ये टीनाइड स्केल्स रखेगा और जो फीमेल होगी वो क्या रखेगी? साइक्लाइड स्केल्स रखेगी. यानी विद इन द सेम स्पीशीज़ भी जो है स्केल वेरी कर सकता है कि एक जेंडर जो है उसके अंदर और स्केल की टाइप हो, दूसरी उसमें जेंडर में दूसरी टाइप हो स्केल की. नाउ फ्रॉम दिस स्लाइड वी विल डिस्कस इन डिटेल द फोर डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्केल्स विच आर मोस्टली प्रेजेंट इन डिफरेंट ग्रुप्स ऑफ फिशेज. द फर्स्ट वन आर प्लेकॉइड स्केल्स. प्लेकॉइड स्केल्स आर द मोस्ट प्रिमिटिव फॉर्म ऑफ स्केल्स विच आर फाउंड इन शार्क्स एंड दीज स्केल्स डू नॉट ग्रो इन साइज एज द फिश साइज इंक्रीजिज. इंस्टेड मोर स्केल्स आर एडिड. Placoid scales have three different layers and these are basal plate, trident spine and pulp cavity. The first is the pulpy vascular core, second a layer of dentine comprises the middle layer, finally the outer side layer is made of hard vitro dentine. अब अगर इसमें आप देखें इसकी ये जो है एक आपको जो है placoid scale का dorsal view दिखाया गया है, यहाँ पर ventral view दिखाया गया है. तो डॉर्सल व्यू में जो है आप देख सकते हैं कि इसकी एक नीचे ये बेजल प्लेट है. बेजल प्लेट के बाद इसके अंदर यहाँ पे जो है पल्प कैविटी पाई जाती है. फिर ये जो है तीन शाखों वाला सह शाखा जो है वो स्पाइन पाया जाता है, ट्राइडेंट स्पाइन जिसको कहा जाता है. तो ट्राइडेंट स्पाइन इसका जो है वो बेसिक एक जो है वो फीचर है इस स्केल का जो इसकी पहचान करवाता है. ये आप स्पाइन देख सकते हैं, वन टू थ्री, इसके ये थ्री आपको जो है ना वो नज़र आ रहे हैं कोन लाइक स्ट्रक्चर्स. तो ट्राइडेंट ये स्पाइन है और ये इसकी बेजल प्लेट है और इसके अंदर ये पल्प कैविटी आप देख सकते हैं. सो ईच प्लेकॉइड स्केल कंसिस्ट ऑफ दीज पार्ट्स. अब हम इनको वन बाय वन डिस्कस करते हैं कि बेजल प्लेट क्या है.
रोमबॉइडल बेजल प्लेट इज इम्बेडेड इन डर्मस. द बेजल प्लेट कंटेन्स अ कैल्सीफाइड टिश्यू. अकॉर्डिंग टू वेचर्ट इन 1970, इट इज़ अ बोनी प्लेट विच इंडिकेट्स द रेलिक ऑफ बोनी आर्मर. इट इज़ एंकर्ड इन टू द डर्मस बाई कनेक्टिव टिश्यू कॉल्ड शैपलेज फाइबर्स. अब ये डर्मल टिश्यू के अंदर जिस फाइबर्स के जरिए कनेक्टेड होती है उसको शैपलेज फाइबर्स कहा जाता है. यहाँ पे आप इनको देख भी सकते हैं कि शैपलेज फाइबर्स किस तरह के नज़र आ रहे होते हैं जिससे ये जो है एम्बेडेड की होती है. उसके बाद दूसरी जो इसकी स्ट्रक्चर मैंने आपको बताई वो क्या है, स्पाइंस, ये वाले जो हैं जिनको ट्राइडेंट स्पाइन कहा जाता है. अ फ्लैट ट्राइडेंट स्पाइन इज़ प्रोजेक्टिंग आउटवर्ड थ्रू द एपिडर्मस एंड द ट्राइडेंट स्पाइंस आर कर्व्ड एंड डायरेक्टली डायरेक्टेड पोस्टीरियरली एंड मिनिमाइजिंग द वाटर फ्रिक्शन. तो ये पोस्टीरियरली डायरेक्टेड होते हैं और ये वाटर फ्रिक्शन को कम से कम कर देते हैं. ईच स्पाइन कंसिस्ट ऑफ अ डेंटीन कवर्ड विद अ हार्ड लेयर ऑफ विट्रो डेंटीन. अब इसमें डेंटीन भी होती है और उसके ऊपर एक और कवरिंग होती है जिसको विट्रो डेंटीन कहा जाता है. एंड द लास्ट कंपोनेंट इज द अब जिसको हमने भी डिस्कस करना है वो इसमें क्या है, पल्प कैविटी. द डेंटीन एनक्लोजिज अ पल्प कैविटी. इट ओपन्स बिलो थ्रू द बेजल प्लेट. थ्रू दिस ओपनिंग ब्लड वेसल्स एंड नर्व्स एंटर द पल्प कैविटी. द पल्प कंटेन्स मैनी ओडोंटो ब्लास्ट विच आर डेंटीन फॉर्मिंग सेल्स. अब यहाँ पे जो पल्प है पल्प कैविटी के अंदर यहाँ पे ओडोंटो ब्लास्ट होते हैं जो कि इसके जो हैं डेंटीन फॉर्मिंग सेल्स होते हैं स्पेशल. फाइन कैनेलिकुलाई अराइज फ्रॉम पल्प कैविटी एंड रीच द डेंटीन. तो जैसा कि आपको पहले बताया था कि जितने भी इलेजमोब्रैंक्स हैं यानी शार्क्स वगैरह हैं इनके अंदर क्या पाए जाते हैं, प्लेकॉइड स्केल्स पाए जाते हैं. इसी तरह से रेज और स्केट्स में भी प्लेकॉइड स्केल्स पाए जाते हैं. एंड दे आर सिमिलर टू डेंटिकल्स ऑफ ऑस्ट्रेकोडर्म्स. नाउ इन दिस स्लाइड वी विल रिवाइज द बेसिक पॉइंट्स ऑफ प्लेकॉइड स्केल्स. द फर्स्ट इज प्लेकॉइड स्केल्स विच आर पॉइंटेड और टूथ शेप्ड स्केल्स आर फाउंड इन द कार्टिलेजिनस फिशीज शार्क्स एंड रेज एट्सेट्रा. दे आर ऑल्सो कॉल्ड डर्मल डेंटिकल्स जिसकी रीज़न मैंने आपको बता दी हुई है. अगर इसकी स्ट्रक्चर की बात करें प्लेकॉइड स्केल्स की तो प्लेकॉइड स्केल्स आर स्ट्रक्चरली होमोलोगस विद वर्टिब्रेट टीथ. डेंटिकल ट्रांसलेट्स टू स्मॉल टूथ. क्योंकि इसको डर्मल डेंटिकल्स कहा जाता है जिसका मतलब क्या है कि स्किन के छोटे छोटे दांत. दे आर हैविंग अ सेंट्रल पल्प कैविटी सप्लाइड विद ब्लड वेसल्स विच इज सराउंडेड बाई अ कॉनिकल लेयर ऑफ डेंटीन ऑल ऑफ विच सिट्स ऑन टॉप ऑफ अ रेक्टेंगुलर बेजल प्लेट दैट रेस्ट ऑन द डर्मस. अब ये देखें रेक्टेंगुलर प्लेट है बेजल प्लेट जो कि डर्मस के ऊपर जो है वो होती है पाई जाती है यानी कि सेट की होती है. ये बेजल प्लेट है और ये पल्प कैविटी यहाँ पे अगेन दिखाई गई और ये स्पाइंस हैं इसके. द आउटर मोस्ट लेयर इज कम्पोज ऑफ विट्रो डेंटीन अ लार्ज इन ऑर्गेनिक इनेमल लाइक सब्सटेंस. वाइल द प्लेकॉइड स्केल्स कैन नॉट ग्रो इन साइज बट रैदर मोर स्केल्स आर एडिड एज द फिश इंक्रीज इन साइज. अब ये इनकी पहचान है, इनका करेक्टरिस्टिक है जनरल के इनके ग्रोथ फिश की ग्रोथ के साथ नहीं होगी बल्कि ये नए स्केल्स फिश ऐड कर सकती है. इनका जितना साइज़ होता है उतना ही रहता है. जबकि हम कुछ स्केल्स को देखेंगे आगे जाके जो मॉडर्न बोनी फिशेज़ की हैं जैसे अब उसमें हम जिक्र करें कि साइक्लाइड स्केल्स का या टीनाइड स्केल्स का तो उसके ऊपर ग्रोथ रिंग्स बन रही होती हैं. फ़िश की जैसे जैसे ग्रोथ होती है तो ईच ईयर के साथ जो उसके ऊपर ग्रोथ रिंग्स विजिबल होते हैं जिससे हम फ़िश की एज को भी मालूम कर सकते हैं. द शार्क स्किन इज़ ऑलमोस्ट एंटायरली कवर्ड बाय स्मॉल प्लेकॉइड स्केल्स. दीज स्केल्स आर सपोर्टेड बाय स्पाइंस विच फील रफ व्हेन स्ट्रोक्ड इन अ बैकवर्ड डायरेक्शन बट व्हेन फ्लैटर्ड बाय द फॉरवर्ड मूवमेंट ऑफ वाटर दे क्रिएट टाइनी वॉर्टिसेस विच मीन्स दैट व्हर्लिंग मास ऑफ फ्लूइड that reduce hydrodynamic drag and reduce the turbulence making swimming both more efficient and quieter compared to that of bony fishes. और आप इस स्लाइड के अंदर जो है ये जो है प्लेकॉइड स्केल्स का इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपिक व्यू देख सकते हैं कि वो किस तरह के नज़र आ रहे होते हैं जब हमने इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखा जाता है. तो जो प्लेकॉइड स्केल्स हैं ये स्पाइंस के ज़रिए सपोर्ट किए होते हैं और अगर तो ये रफ उस वक्त नज़र आते हैं जब बैकवर्ड डायरेक्शन में इनको स्ट्रोक किया जाता है लेकिन जब फॉरवर्ड मूवमेंट होती है वाटर की तो ये इसमें टाइनी वॉर्टिसेस पैदा होते हैं यानी वाटर जो है वो व्हीर्लिंग मूवमेंट दे रहा होता है मूव गोल गुलाई में घूम रहा होता है दैट रिड्यूसेस हाइड्रोडायनेमिक ड्रैग.
जिससे वाटर का जो ड्रैग फोर्स है वो कम हो जाएगी और टर्बुलेंस भी कम हो जाएगा, जिससे फ़िश की स्विमिंग जो है एफिशिएंट होगी और क्वाइटर होगी एज़ कम्पेयर टू अदर बोनी फिशीज़। यानी इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट इसका रोल है इसके स्केल्स के स्पाइंस का, कि वो जो है वाटर के अंदर विर्लिंग मोशन पैदा करके जो है वाटर की टर्बुलेंस को क्या कर देते हैं, कम कर देते हैं, जिससे फिश की स्विमिंग जो है वो एफिशिएंट हो जाती है। इन जनरल मॉर्फोलॉजी द प्लेकॉइड स्केल्स हैव थ्री बेसिक पार्ट्स एंड दीज आर द क्राउन, द नेक एंड द बेस। दिस इज़ द बेस ऑफ अ स्केल एंड दिस इज़ द नेक एंड दिस द अपर आउटर लेयर इज़ नोन एज द क्राउन ऑफ अ स्केल। द जनरल एनाटॉमी ऑफ द स्केल वेरीज बट ऑल ऑफ देम कैन बी डिवाइडेड इंटू थ्री पार्ट्स, क्राउन, नेक एंड द बेस। द स्केल प्लाइबिलिटी इज़ रिलेटेड टू द साइज ऑफ द बेस ऑफ द प्लेट। यानी कितना मुलायम होगा, कितना सॉफ्ट स्केल होगा, वो उसकी बेस पे डिपेंड करता है, जो आपको बेस दिखाई गई है। द स्केल विद हायर फ्लेक्सिबिलिटी हैव अ स्मॉलर बेस एंड दस आर लेस रिजिडली अटैच टू द स्ट्रेटम लेग्सम। तो जिसकी बेस जितनी स्मॉल होगी उतना ही ज़्यादा स्केल क्या होगा, वो फ्लेक्सिबिलिटी के साथ लगा हुआ होगा, रिजिड ज़्यादा नहीं होगा। ऑन द क्राउन ऑफ द फास्ट स्विमिंग शार्क्स देयर आर अ सीरीज ऑफ पैरेलल रिबलेट्स और रिजिज विच रन फ्रॉम एन एंटीरियर टू पोस्टीरियर डायरेक्शन। अब जितनी ज़्यादा फास्ट स्विमर्स शार्क्स होंगी उतनी ही ज़्यादा यहाँ पे कुछ रिजिज या उभार बने होंगे उसके क्राउन के ऊपर, जो वाटर के अंदर क्या करेंगे, वॉर्सिस पैदा करेंगे, जिससे वाटर के अंदर विर्लिंग मूवमेंट्स पैदा होगी और फिश की जो एफिशिएंसी ऑफ स्विमिंग है वो क्या होगी, ज़्यादा होती चली जाएगी। नाउ इन दिस स्लाइड वी विल डिस्कस अबाउट द सेकेंड टाइप ऑफ स्केल्स विच आर गेनॉइड स्केल्स। गेनॉइड स्केल्स आर हैवी स्केल्स ऑफ वेरियस फॉर्म्स एंड शेप्स एंड दे आर फाउंड इन द प्रिमिटिव एक्टिनोप्टेरिजियंस फिशीज लाइक स्टर्जन्स, पैडल फिशीज, गार्स, बाउफिन एंड बिकर्स। सो दे आर ऑल्सो नोन एज गेनॉइड फिशीज बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ गेनॉइड स्केल्स एंड दीज स्केल्स आर डिराइव फ्रॉम द कॉस्मॉइड स्केल्स एंड आर ऑफन हैव सीरेटेड एजिज और अनइवन एजिज। दे आर कवर्ड विद अ लेयर ऑफ हार्ड इनेमल लाइक डेंटीन इन द प्लेस ऑफ कॉस्मीन एंड अ लेयर ऑफ इनऑर्गेनिक बोन साल्ट विच इज़ नोन एज गेनॉइन इन प्लेस ऑफ विट्रोडेंटीन एंड द गेनॉइन फॉर्म्स द आउटर लेयर ऑफ द स्केल विच इज़ अ हार्ड इनऑर्गेनिक इनेमल लाइक मटीरियल। गेनॉइन स्केल्स आर स्लाइटली लेस प्रिमिटिव दैन प्लेकॉइड स्केल्स। यानी प्लेकॉइड स्केल्स के बाद जो है गेनॉइड स्केल्स वजूद में आए एंड दी स्केल्स ग्रो इन साइज एज द फिश एजिस। अब इन स्केल्स की ये भी प्रॉपर्टी है कि ये अपना साइज़ इंक्रीज़ कर सकते हैं जैसे जैसे फ़िश की एज बढ़ती चली जाएगी। प्लेकॉइड स्केल्स आपने जो फर्स्ट पढ़े हैं वो अपना साइज़ इंक्रीज़ नहीं कर सकते हैं, शार्क्स की एज के साथ साथ वो नहीं ग्रो करते, इसीलिए शार्क्स को नए स्केल्स जो हैं वो ग्रो करने पड़ते हैं, नए स्केल्स को जो है वो लाना पड़ता है पुराने स्केल्स की जगह। गेनॉइड स्केल्स आर डायमंड शेप्ड एंड दी स्केल्स आर हार्ड एंड थिक एंड दी स्केल्स आर फॉर्म्ड फ्रॉम द गेनॉइन। In this slide, you can see the image of a gar fish, which have gainoid scales. Gars are the members of Lepisosteiformes, which is an ancient Holocene order of ray-finned fish. Fossils from this order are known from the late Jurassic onwards. The family Lepisosteidae includes seven living species of fish in two genera. That inhabit fresh, brackish, and occasionally marine waters of eastern North America, Central America, and Caribbean islands. Gars have elongated bodies that are heavily armored with ganoid scales and fronted by similarly elongated jaws filled with long, sharp teeth. Gars are sometimes referred to as a gar pike, but are not related to pike, which are in the fish family. Isocydi. All of the gars are relatively large fish, but the alligator gar is the largest. The alligator gar often grows to a length of over 2 meter and a weight of over 45 kg. And specimens of up to 3 meter in length have been reported. तो ये आपको जो है गार फिश दिखाई गई है जिसके आप स्केल्स देख सकते हैं, जो कि ये वाले स्केल्स जिसके हैं जो गेनाइड स्केल्स जिनको नाम दिया जाता है। इन दिस स्लाइड यू कैन सी द अनदर फिश हैविंग गेनॉइड स्केल्स विच इज़ गिनियन बिकर। द गिनियन बिकर इज़ अ रे फिंड फिश फ्रॉम रिवर्स एंड अदर फ्रेश वाटर हैबिटेट्स इन वेस्टर्न अफ्रीका रेंजिंग फ्रॉम गिनिया बिजाऊ टू नाइजेरिया।
इट रीचिज अ मैक्सिमम लेंथ ऑफ ओवर 90 सेंटीमीटर, विच इज़ ऑलमोस्ट 35 इंचिस, इज एंड इट इज़ ग्रीनिश ब्राउन टू ब्लैक इन कलर एंड हैज़ लार्ज डार्क स्पॉट्स एंड ब्लॉचिज ऑन इट्स साइड्स. ऑन मेच्योर स्पेसिमन्स द बॉटम जा में प्रोट्रूड वेरी स्लाइटली. इट इज़ सिमिलर टू सम अदर बिकर्स विद विच इट कैन बी कन्फ्यूज. In this slide, you can see the image of a reed fish which also have ganoid scales. The reed fish, rope fish, which is commonly used term in the United States, or a snake fish is a species of freshwater fish in the beaker family and order. It is the only member of the genus Erpetoichthys. It is native to West and Central Africa. The reed fish possesses a pair of lungs in addition to gills, allowing it to survive in very oxygen poor water. It is threatened by habitat loss through palm oil plantations, other agriculture, deforestation and urban development. Now we will discuss about the composition of ganoin in this slide. Ganoin is a characteristic component of ganoid scales. It is a glassy, often multi-layered mineralized tissue that covers the scale as well as the cranial bones and fin rays in some non-teleost ray-finned fishes such as gars, beakers and coelacanths. It is composed of rod-like apatite crystallites. Ganoin is an ancient feature of ray-finned fish, being found for example on the scales of stem group Actinopterygians Chirolepis. While often considered a synapomorphic character of ray-finned fishes, ganoin or ganoin-like tissues are also found on the extinct acanthodii. अब acanthodian जो extinct group of fishes जो अब present नहीं है. It has been suggested ganoin is homologous to tooth enamel in vertebrates or even considered a type of enamel. तो ये बिल्कुल जैसे हमारे vertebrates के enamel होता है teeth के ऊपर, तो वैसा ही एक ये substance है जो के इन scales के सबसे outer layer बनाता है. तो ये आप नीचे slide में ganoin की composition देख सकते हैं कि ganoin को zoom करके अगर देखा जाए microscope के नीचे तो वो किस तरह का नज़र आ रहा होता है. तो ये उसके अंदर आप उसके structures देख सकते हैं कि कौन कौन सी visible है और किस तरह का वो नज़र आ रहा होता है. यानी ये glassy होता है, multi-layered mineralized tissue होता है जो scales को cover करता है, cranial bones को भी cover करता है या fin rays को भी even cover करता है non-teleost fishes के अंदर जो ray-finned fishes होती हैं. If we talk about the structure of ganoid scales, as we already have discussed that the ganoid scales are rhomboidal in shape, which means they are diamond shaped and they are connected by peg and socket joints. They are usually thick and fit together more like a jigsaw rather than overlapping like other scales. अब ये देखें, ये thick हैं, ये नहीं होगा कि ये एक दूसरे के ऊपर overlap कर जाएं, बल्कि jigsaw puzzle की तरह ये क्या किए हुए हैं, एक दूसरे के साथ ऐसे connected हैं जैसे fit हो गए हैं आपस में boxes. तो बिल्कुल जैसे बॉक्सेस को जिक्सा पजल के हम फिट करके कोई ना कोई जो है वो बनाते हैं चीज़ को, तो ऐसा ही आपस में बिल्कुल इनके कॉर्नर जो हैं वो एक दूसरे के साथ मुकम्मल फिटिंग कर लेते हैं, तो ये जिक्सा पजल की तरह जुड़ते चले जाते हैं. इन दिस वे गेनॉइड स्केल्स आर नियरली इम्पेनिट्रेबल एंड आर एक्सीलेंट प्रोटेक्शन अगेंस्ट प्रीडेशन. तो जैसे अब पुराने वक्तों में जो नेटिव अमेरिकन्स थे, जो मकामी अमेरिका में रहने वाले लोग थे, एंड द पीपल ऑफ कैरिबियन यूज्ड द टफ गेनॉइड स्केल्स ऑफ द एलिगेटर गार फॉर एरोहेड्स. अब इसकी जो स्पीशीज़ है गार फिश की, एलिगेटर गार, उसको वो क्या इस्तेमाल किसके लिए पर्पज़ के लिए यूज़ करते थे कि जो तीर है उसका सार बनाने के लिए, यानी कि एरो का जो हेड होता है उसको बनाने के लिए इस्तेमाल करते थे. ब्रेस्ट प्लेट्स बनाने के लिए भी यूज़ करते थे. तो ब्रेस्ट प्लेट क्या है? अ ब्रेस्ट प्लेट्स और अ चेस्ट प्लेट इज़ अ डिवाइस विच इज़ वॉर्न ओवर द टॉर्जो टू प्रोटेक्ट इट फ्राम इंजरी. तो इंजरी से बचने के लिए यानी कि ये ब्रेस्ट प्लेट्स भी बनाई जाती थी. एंड एज अ शील्डिंग टू कवर प्लोस, जो हल होते हैं उसके ऊपर जो है कवरिंग के तौर पे, जो है एक रुकावट के तौर पे, जो है वो ये वाला जो है वो स्केल्स लगाए जाते थे. इन करंट टाइम्स ज्वेलरी इज़ मेड फ्रॉम दी स्केल्स. तो अब प्रेजेंट इरा में जो है इससे ज्वेलरी जो है बनाई जाती है इन स्केल्स को इस्तेमाल करते हुए, जो कि ख़ास तौर पे एलिगेटर गार के स्केल्स हैं, इनसे ज्वेलरी तैयार की जाती है. इन दिस स्लाइड वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द थर्ड टाइप ऑफ स्केल्स विच आर कॉस्मॉइड स्केल्स. Cosmoid scales are found only on ancient lobe-finned fishes, including some of the earliest lung fishes. The subclass of this lung fish is Dipnoi, which shows cosmoid scales, and in Crossopterygii, including the living coelacanth in a modified form. Coelacanth is a second group of sarcopterygians. The most recent coelacanth fossils are over 70 million years old.
एंड द मोस्ट इम्पोर्टेंट फिश ऑफ दिस ग्रुप इज लैटिमेरिया कैलुमने, विच इज़ द क्लोजेस्ट लिविंग फिश रिलेटिव ऑफ टेरिस्ट्रियल वर्टिब्रेट्स। लैटिमेरिया इज़ अ लार्ज फिश विच वेज अप टू 80 kg एंड इट हैज़ हैवी स्केल्स ऑन इट्स बॉडी वॉल विच आर कॉस्मॉइड स्केल्स। तो लैटिमेरिया फिश के अंदर कॉस्मॉइड स्केल्स पाए जाते हैं। दे वर प्रोबेबली डिराइव फ्रॉम अ फ्यूजन ऑफ प्लेकॉइड स्केल्स। अब ख्याल किया जाता है कि प्लेकॉइड स्केल्स के आपस में जुड़ जाने से जो है वो कॉस्मॉइड स्केल्स वजूद में आए। एंड एंशियंट फिश हैड कॉस्मॉइड स्केल्स। जो एंशियंट ग्रुप ऑफ फिशेज था वो भी कॉस्मॉइड स्केल्स रखा करती थी। दीज टाइप ऑफ स्केल्स वर अ करेक्टरिस्टिक्स फीचर ऑफ न्यूमरस फिश दैट हैव गोन एक्सटिंक्ट सच एज ऑस्ट्रेकोडर्म्स एंड प्लेकोडर्म्स। तो ये दो ग्रुप्स हैं फिश के जो एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, इनके अंदर भी ये स्केल पाए जाते थे। अब हम डिस्कस करेंगे कि ऑस्ट्रेकोडर्म्स क्या हैं। ऑस्ट्रेकोडर्म्स आर द आर्मर्ड जॉलेस फिश ऑफ द पैलियोजोइक इरा। यानी ये एक आर्मर्ड फिश हुआ करती थी जो कि जिसके जबड़े भी नहीं थे, और पैलियोजोइक इरा में ये पाई जाने वाली फिशेज़ का ग्रुप था। इसी तरह से दूसरा जो है प्लेकोडर्म्स, तो क्लास जो नेथोस्टोम्स है उसकी एक थर्ड क्लास है प्लेकोडर्म्स, जो कि एक्सटिंक्ट फिशेज़ का ग्रुप है। दे वर द आर्मर्ड फिशिज एंड दे कंटेन्ड द अर्लीस्ट जॉड फिशिज। दे आर नाउ एक्सटिंक्ट एंड दे लेफ्ट नो डिसेंडेंट्स। प्लेकोडर्म्स के कोई डिसेंडेंट्स नहीं हैं और अब ये दुनिया में नहीं पाए जाती हैं दोनों फिशिज के ग्रुप। और इन दोनों फिशिज के ग्रुप में क्या था, कॉस्मॉइड स्केल्स पाए जाते थे। एंड कॉस्मॉइड स्केल्स वर आल्सो फाउंड ऑन द बॉडीज ऑफ लोब फिंड फिशिज एंड लंग फिशिज। एट अ ग्लांस कॉस्मॉइड स्केल्स लुक लाइक सेमी सर्कुलर स्केल्स प्लेस्ड वेरी क्लोज टू ईच अदर। अब ये सेमी सर्कुलर स्केल्स होते हैं जो एक दूसरे के क्लोज होते हैं, और अगर हम लिविंग मेंबर की बात करें जिसके अंदर ये स्केल्स अभी पाए जाते हैं, तो लैटिमेरिया जो फिश है, इसकी जीनस है लैटिमेरिया जो है, उसके अंदर अभी भी ये जो हैं वो कॉस्मॉइड स्केल्स जो हैं वो पाए जाते हैं। नाउ वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द कंपोजिशन ऑफ कॉस्मॉइड स्केल्स। द कॉस्मॉइड स्केल्स हैव इनर पार्ट विच इज़ मेड अप ऑफ डेंस लमेलर बोन विच इज़ नोन एज आइसोपिडीन। अब ये आप नीचे जो है स्लाइड में देख सकते हैं, आइसोपिडीन आपको दिखाई गई है, एक डेंस लमेलर बोन है ये, उसके जो हैं अज़ा हैं या कंपोजिशन उसकी है। उसके बाद नेक्स्ट इसमें जो लेयर आती है, ऑन द टॉप ऑफ दिस लेयर लाइज अ स्पॉन्जी और वेस्कुलर बोन विच इज़ रिचली सप्लाइड विद ब्लड वेसल्स। तो यहाँ पे अब वेस्कुलर स्पॉन्जी बोन है जिसके अंदर बेशुमार ब्लड वेसल्स की सप्लाई है। और उसके बाद जो है कम्प्लेक्स डेंटीन लाइक लेयर आती है विच इज़ नोन एज कॉस्मीन। तो ये कॉस्मीन लेयर आप देख सकते हैं, उसके बाद जो उसकी अपर लेयर यानी कॉस्मीन है। और उसके बाद जो है विद अ सुपरफिशियल आउटर कोटिंग ऑफ विट्रोडेंटीन। कॉस्मीन के ऊपर देखें तो ये बारीक सी एक जो है वो एक कोटिंग हुई हुई नज़र आ रही है, वाइटिश सी। दिस इज़ नोन एज विट्रोडेंटीन एंड द अपर सरफेस इज कैराटिन। तो इस सबसे ऊपर इसके कैराटिन होगी जो कि एक टफ रेजिस्टेंट इम्परमीएबल प्रोटीन है। और कैराटिन ज़रूरी नहीं कि सब में ही हो। अब ये कॉस्मॉइड स्केल आप यहाँ पे जो देख रहे हैं वो एक्सटिंक्ट क्रॉसोप्टेरिजियंस ग्रुप की फ़िश का देख रहे हैं, तो इसमें यहाँ पे कैराटिन नहीं आपको दिखाई गई। कॉस्मॉइड स्केल्स इंक्रीज इन साइज थ्रू द ग्रोथ ऑफ द लमेलर बोन लेयर। तो अब कॉस्मॉइड स्केल का साइज़ कैसे इंक्रीज करेगा, कि ये मैंने आपको बताया था सबसे इनर जो इसका पोर्शन है वो क्या है, लमेलर बोन है। तो लमेलर बोन जैसे जैसे इसकी ग्रोथ होगी वैसे वैसे ही जो कॉस्मॉइड स्केल का साइज़ भी इंक्रीज़ करता चला जाएगा। नाउ इन दिस स्लाइड यू कैन सी द मॉडर्न सिलाकैंथ विच इज़ लैटिमेरिया कैलुमने विच आर फाउंड बिटवीन 180 टू 210 मीटर डेप्थ बट आर समटाइम्स फाउंड एज डीप एज 240 मीटर। लैटिमेरिया कैलुमने रिजाइड इन अंडर वाटर केव्स एट दीज डेप्थ विच मे लिमिट देयर मैक्सिमम डेप्थ रेंज अलॉन्ग विद लैक ऑफ प्रे। दे आर नोन टू स्पेंड द डे टाइम विद इन दीज लावा केव्स लाइक फॉर प्रोटेक्शन फ्राम प्रीडेटर्स एंड यूज द सराउंडिंग फीडिंग ग्राउंड एट नाइट। एंड दीज फिशिज हैव एवरेज वेट ऑफ 80 kg एंड दे कैन रीच अप टू 2 meter इन लेंथ। एडल्ट फीमेल्स आर स्लाइटली लार्जर दैन मेल्स एंड लैटिमेरिया कैलुमने आर ओवो वीवी पैरस फिश दैट रिटेन देयर एग्ज इंटरनली अंटिल दे हैच। दे आल्सो हैव लो फिकंडिटी ड्यू टू देयर लॉन्ग गेस्टेशन पीरियड अराउंड 12 months दो नोट मच इज़ नोन अबाउट देयर एज एंड सेक्शुअल मेच्योरिटी। तो ये लैटिमेरिया कैलुमने जो फिश है इसके अगर हम स्केल्स की बात करें तो ये कॉस्मॉइड स्केल्स रखती है। इसी तरह से जो ऊपर आपको फिश दिखाई गई है डिवोनियन रेपिडिस्टियन फिश, वो भी जो है वो कॉस्मॉइड स्केल्स रखा करती थी।
तो जो अब फिश मॉडर्न जो फिशेज अगर हम देखें जो प्रेजेंट इरा में हैं, तो उनमें से लैटिमेरिया जीनस जो है यही जो है वो कॉस्मॉइड स्केल्स को रखती है, और इसमें हम देख सकते हैं कि कॉस्मॉइड स्केल्स इसके ये विजिबल हैं। नाउ इन दिस स्लाइड यू कैन सी द इमेजेस ऑफ लंग फिशेज विच हैव कॉस्मॉइड स्केल्स। तो इसमें आप सबसे पहली जो है ऑस्ट्रेलियन लंग फिश देख सकते हैं, दूसरी इसमें अफ्रीकन लंग फिश है, थर्ड वन इज़ साउथ अमेरिकन लंग फिश, एंड द फोर्थ वन इज़ डिवोनियन लंग फिश। दे हैव कॉस्मॉइड स्केल्स। दिस इज़ अनदर स्लाइड शोइंग द कॉस्मॉइड स्केल ऑफ अ फिश। तो ये कॉस्मॉइड स्केल की जो है एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी आप देख सकते हैं, कि जैसे आपको पहले बताया था कि कॉस्मॉइड स्केल्स जो होते हैं ये जो हैं एंशियंट फिशेज के ग्रुप्स में पाए जाते थे, जैसे क्रॉसोप्टेरिजियंस हैं या लंग फिशेज हैं। नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द फोर्थ एंड लास्ट टाइप ऑफ स्केल्स विच आर फाउंड इन फिशेज। दीज आर द लेप्टॉइड स्केल्स। लेप्टॉइड स्केल्स आर फाउंड ऑन हायर ऑर्डर बोनी फिशेज विच आर द टिलियोस्ट। टिलियोस्ट इंक्लूड्स द मॉडर्न ग्रुप ऑफ बोनी फिशेज। दे आर मोर डिराइव्ड क्लेड ऑफ रे फिंड फिशेज। द आउटर पार्ट ऑफ दी स्केल्स फैन आउट विद बोनी रिजिज, वाइल द इनर पार्ट इज क्रिस क्रॉस्ड विद फाइबरस कनेक्टिव टिशू। लेप्टॉइड स्केल्स आर थिनर एंड मोर ट्रांसल्यूसेंट दैन अदर टाइप ऑफ स्केल्स। यानी ये ज़्यादा थिनर होंगे और ये ट्रांसल्यूसेंट होते हैं, यानी इनके आप जो है वो इतने ये कुछ ना कुछ हद तक क्लियर होते हैं। एंड लैक द हार्डन्ड इनेमल लाइक और डेंटीन लेयर्स। इनमें डेंटीन लेयर भी नहीं पाई जाती इनेमल लाइक जो बाकियों में थी। तो अब यहाँ पे आप ये दो देख सकते हैं नीचे स्केल्स की टाइप्स, जो इसकी लेप्टॉइड स्केल्स आर फर्दर डिवाइडेड इंटू टू मेजर टाइप्स। दीज आर द साइक्लाइड स्केल्स एंड टीनाइड स्केल्स। यानी लेप्टॉइड स्केल्स के आगे फर्दर दो टाइप्स हैं, साइक्लाइड और टीनाइड। तो ये साइक्लाइड स्केल्स देख सकते हैं आप जो कि राउंडेड शेप के आपको यहाँ पे नज़र आ रहे हैं, और साइक्लाइड स्केल्स जो होते हैं ये थिन होते हैं, राउंडेड शेप के होते हैं। एंड दे हैव थिकर सेंटर्स एंड थिनिंग आउटवर्ड्स मार्जिन। ये इनका सेंटर जो थिक होगा, और जब साइडों की तरफ अगर हम इसे कंपेयर करेंगे तो ये थिन होते जाएंगे। और दे फॉर्म अ प्रोटेक्टिव कवरिंग ओवर द स्किन ऑफ द फिशेज। जैसे रोहू फिश है उसके ऊपर ये साइक्लाइड स्केल्स पाए जाते हैं। इसी तरह से दूसरे जो हैं टीनाइड स्केल्स हैं, तो टीनाइड स्केल्स ये स्पाइनी रेड जो टिलियोस्ट होती हैं उनके अंदर पाए जाते हैं। तो ये जो स्केल्स होते हैं दे आर आल्सो सर्कुलर, बट दे हैव कॉम लाइक टीथ और टीनाई इन देयर पोस्टीरियर मार्जिन। अब यहाँ पे आप इसका ये जो है पोस्टीरियर मार्जिन पे कॉम लाइक टीथ या टीनाई देख सकते हैं, इसी वजह से इनको टीनाइड स्केल्स का नाम दिया गया है। और इनके अंदर भी ग्रूव्स और रिजेस जो हैं अल्टरनेटिवली प्रेजेंट होती हैं। देयर पोस्टीरियर मार्जिन इज़ आल्सो कॉम लाइक एंड दे हैव अ न्यूक्लियर सेंट्रल जोन। इनके अंदर भी एक सेंट्रल जोन होता है इसी तरह से जैसे इस स्केल के अंदर होता है। तो इनको हम नेक्स्ट स्लाइड में मज़ीद जो है फर्दर डिस्कस करते हैं कि साइक्लाइड और टीनाइड स्केल्स का क्या आपस में डिफरेंस है, और लेप्टॉइड स्केल्स के ये जो हैं फर्दर टाइप्स को हम किस तरह से आगे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। लेप्टॉइड स्केल्स ओवरलैप इन हेड टू टेल कॉन्फिगुरेशन। यानी ये सर से लेके टेल तक की साइड की तरफ जो है वो एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप किए होते हैं, यानी एक स्केल का हिस्सा जो है दूसरे स्केल के ऊपर आता है। लाइक रूफ टाइल्स, जैसे छत के ऊपर टाइलें लगाई होती हैं। मेकिंग देम मोर फ्लेक्सिबल देन कॉस्मॉइड एंड गेनॉइड स्केल्स। इसकी वजह से इनकी फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा इंक्रीज़ करती है, और ये मॉडर्न फिशीज़ के अंदर पाए जाते हैं। दिस अरेंजमेंट अलाउज अ स्मूथर फ्लो ऑफ वाटर ओवर द बॉडी एंड रेड्यूसेस ड्रैग। अब वाटर के अंदर जो रेजिस्टेंस होती है उसको कम से कम मिनिमाइज किया जाता है इस तरह से स्केल्स की इस अरेंजमेंट की वजह से, ओवरलैपिंग की वजह से। द स्केल्स ऑफ सम स्पीशीज एग्जिबिट बैंड ऑफ अन ईवन सीजनल ग्रोथ कॉल्ड एनुलाई। दीज बैंड्स कैन बी यूज टू डिटर्मन द एज ऑफ द फिश। अब फिशेज के अंदर इसमें यह भी खास पहचान है कि जैसे साइक्लाइड स्केल्स हैं तो उसके अंदर जो है वो ग्रोथ रिंग्स जो हैं वो अपीयर होती हैं, जैसे ट्रीज़ के अंदर ग्रोथ रिंग्स बनती हैं, एनुलर ग्रोथ रिंग्स जो हैं। तो इस तरह से उनसे जो है हम फिश की एज को भी डिटरमिन कर सकते हैं। लेप्टॉइड स्केल्स कम इन टू फॉर्म्स एंड दीज आर द साइक्लाइड एंड टीनाइड स्केल्स। द टर्म टीनीडियम रेफर्स टू एनी थिंग दैट इज़ कॉम लाइक इन अपेयरेंस और डिज़ाइन। तो चूंकि इनका अपेयरेंस इस तरह का होता है जैसे कॉम होता है या टीथ होता है, तो इसी वजह से इनको टीनाइड स्केल्स कहा जाता है। एज सच टीनाइड स्केल्स हैव स्पेसिफिक कॉम लाइक प्रोजेक्शंस एट द बैक। अब इनकी बैक पे ऐसे छोटे छोटे उभार से बने होते हैं जैसे कॉम होता है। इन फॉर्म स्ट्रक्चर एंड अरेंजमेंट दे आर वेरी सिमिलर टू साइक्लाइड स्केल्स। अब ये साइक्लाइड स्केल्स से बेशुमार मिलते जुलते हैं। हाउएवर टीनाइड स्केल्स अटैच देमसेल्व्स मोर फर्मली टू द स्किन।
अब ये जो फिश की स्किन के साथ ज़्यादा मजबूती से कौन से जुड़े होते हैं दोनों में से, टीनाइड स्केल्स ज़्यादा मजबूती से जुड़े होते हैं एज़ कम्पेयर टू साइक्लाइड स्केल्स। द रेयर पार्ट्स ऑफ दीज स्केल्स डोंट ओवरलैप एंड दे हैव सेवरल कॉम लाइक टीथ। अब इनका जो पिछला हिस्सा होता है वो ओवरलैप नहीं एक दूसरे के ऊपर करता है, और ये कॉम लाइक टीथ की तरह के बाहर की तरफ हिस्से निकले होते हैं जिनको टीनाई कहा जाता है टीनाइड स्केल्स के। टीनाइड स्केल्स कवर द बॉडीज ऑफ फ्लाउंडर एंड सनफिश। तो इनकी बॉडी को जो है ये टीनाइड स्केल्स इन दो फिशेज के ऊपर पाए जाते हैं। सो इन दिस स्लाइड वी विल डिस्कस अबाउट द टू टाइप्स ऑफ लेप्टॉइड स्केल्स विच आर साइक्लाइड स्केल्स एंड टीनाइड स्केल्स। द साइक्लाइड स्केल्स हैव अ स्मूथ टेक्सचर एंड दे आर यूनिफॉर्म विद अ स्मूथ आउटर एज और मार्जन। दे आर मोस्ट कॉमन ऑन फिश विद सॉफ्ट फिन रे सच एज सालमन एंड कार्प्स। कार्प्स में अब जो है कॉमन कार्प्स आ जाती हैं जैसे रोहू है, थेला फिश है, मोरी फिश है। साइक्लाइड स्केल्स आर लार्ज थिन एंड दे आर राउंड और ओवल इन शेप एंड दे एग्जिबिट ग्रोथ रिंग्स। अब इनका सबसे इंपॉर्टेंट फीचर जो है वो ग्रोथ रिंग्स है। अब ये नीचे आप इसी स्लाइड में जो है वो एक साइक्लाइड स्केल देख सकते हैं जिसमें इसकी ये जो है वो ग्रोथ रिंग्स आप देख सकते हैं, जिसमें सबसे अंदर वाला ये जो पोर्शन है दिस इज़ नोन एज फोकस। फोकस के पास इसमें जो है ये क्रोमेटोफोर्स दिखाए गए हैं। पोस्टीरियर मार्जिन है ये इसका इस तरह साइड वाला इंटीरियर मार्जिन है, ये बोनी रिज है, और इस तरफ को जो है स्केल वो टुवर्ड्स हेड है बन रहा है, और ये उसका टेल वाला एरिया है, यानी कि स्केल इस तरह से लगे होते हैं हेड की जानिब कि ये वाली साइड जो है हेड की तरफ होती है स्केल की। सो अब इसमें ये एनुला ही आप देख सकते हैं, फोकस देख सकते हैं। तो इनको अब हम देखते हैं कि फोकस क्या होता है और एनुलाई क्या होता है। फोकस इज़ द सेंट्रल जोन ऑफ बोनी रिज स्केल्स विच आर साइक्लाइड एंड टीनाइड स्केल्स एंड इट इज़ द फर्स्ट पार्ट टू डिवेलप इन सम स्केल्स। फोकस मे बी अवे फ्रॉम द सेंटर। उसके बाद फोकस के बाद जो इसका दूसरा पोर्शन है वो होता है सर्कुलाई, यानी छोटे छोटे जो सर्कल्स आपको नज़र आ रहे हैं दीज आर नोन एज सर्कुलाई। दीज आर द सीरीज ऑफ कंसेंट्रिक बोनी रिजिज विच फॉर्म अराउंड द फोकस। सो दीज आर नोन एज लाइन्स ऑफ ग्रोथ और ग्रोथ रिंग्स। तो इनको ग्रोथ रिंग्स का नाम दिया जाता है जो आपको ये सीरीज ऑफ सर्कुलर रिंग्स नज़र आ रही हैं। एंड दीज ग्रोथ रिंग्स आर देन कन्वर्टेड इनटू रेडियाई। तो रेडियाई क्या है, दीज आर द ग्रूव्स दैट रेडिएट फ्रॉम फोकस टुवर्ड्स द मार्जन ऑफ द स्केल। तो ये ऐसी नालियाँ या ऐसी लाइनें बारीक बारीक जो बीच में नज़र आ रही हैं आपको, दीज आर द रेडियाई। और रेडियाई जो होते हैं ये एनुअली जो है इसमें अंदर जो है वो ग्रोथ रिंग्स बनती हैं। सो दीज आर नोन एज एनुलाई। तो एनुलाई जो हैं ये ग्रोथ रिंग्स की शक्ल इख्तियार कर लेती हैं। हर साल के साथ साथ जो है फ़िश के अंदर एनुलाई नए अपीयर होते हैं जिससे हम फ़िश की एज को डिटरमिन कर सकते हैं। तो दूसरे स्केल्स जो हैं वो हैं टीनाइड स्केल्स। टीनाइड स्केल्स आर साइक्लाइड स्केल्स एक्सेप्ट दे हैव स्मॉल टीथ और स्पाइन न्यूल्स कॉल्ड टीनाई अलोंग देयर आउटर और पोस्टीरियर एजिस। अब यहाँ पे स्लाइड में आप नीचे जो है ये टूथेड लाइक आउटर एज देख सकते हैं स्केल के, दीज आर नोन एज टीनाई। और टीनाइड स्केल इसी वजह से इनको नाम दिया गया है। एंड दी बिकॉज ऑफ दीज टीथ द स्केल्स हैव अ रफ टेक्सचर। अब इनका जो है स्मूथ टेक्सचर नहीं होता है जैसा कि साइक्लाइड स्केल्स का स्मूथ टेक्सचर था। दे आर यूजली फाउंड ऑन फिशेज विद स्पाइनी फिन रेज सच एज द पर्च लाइक फिशेज। तो ये पर्च लाइक फिशेज में पाए जाते हैं। अब इसमें भी देख सकते हैं यहाँ पे फोकस है इसका, ये रेडियाई आपको दिखाए गए हैं, ये ग्रूव्स हैं उसकी आप देख सकते हैं, ये जो ग्रूव्स नज़र आ रही हैं रेडियाई जिनको कहा जाता है जिसका भी आपको बताया था, और ये इसके दरमियान बोनी रिजिस जो हैं वो बने हुए हैं। तो यानी कि जो स्केल है फिश का वो अगर उसको हम देखें साइक्लाइड हो चाहे टीनाइड हो, तो उसमें फोकस होगा, सर्कुलाई होगा, रेडियाई होगा और एनुलाई होगा। फोकस क्या है, अभी आपको जैसे बताया था कि ये दरमियान वाला इसका बोनी रिज पार्ट है जो सबसे पहले डिवेलप होता है और ये अक्सर सेंटर में नहीं भी होता है। उसके बाद क्या है, सर्कुलाई है। तो ये कंसेंट्रिक जो बोनी रिजिज बन रही होती हैं फोकस के इर्द गिर्द उनको क्या कहते हैं, सर्कुलाई, ये जो सर्कल्स की शक्ल में बनती है आपको नज़र आ रही हैं। इसके बाद रेडियाई हैं जिनको आप देख सकते हैं, जो ग्रूव्स आपको यहाँ पे नज़र आ रही हैं दैट रेडिएट फ्रॉम द फोकस टुवर्ड्स द मार्जिन ऑफ द स्केल। तो ये जो ग्रूव्स नालियाँ सी लंबी लंबी सी बनी हुई बीच में नज़र आ रही हैं आपको, दीज आर नोन एज रेडियाई। एंड द लास्ट पार्ट इज़ नोन एज एनुलाई एंड दीज आर द एनुअल और ईयरली ग्रोथ रिंग्स। तो इसके अंदर जो ग्रोथ रिंग्स एनुअली बनती हैं दीज आर नोन एज एनुलाई, जो यहाँ पे आपको दिखाई गई हैं, ये फर्स्ट एनुलाई है, ये सेकेंड एनुलाई है, ये और ये थर्ड एनुलाई है। सो द साइक्लाइड स्केल्स इंक्रीज इन साइज एज द फिश एजिज। द ग्रोथ कैन बी सीन इन रिंग्स ऑन द स्केल। दीज रिंग्स कैन बी रिलेटेड टू द एज ऑफ द फिश। साइक्लाइड स्केल्स आर थिन सर्कुलर स्केल्स विच आर कवर्ड बाई थिन लेयर ऑफ एपीडर्मस एंड म्यूकस।
अब इनके ऊपर म्यूकस भी होती है जो कि फ़िश को ज़्यादा एफिशिएंट स्विमर बना देती है, और फ़िश के ऊपर जो है पैरासाइट्स वगैरह का अटैक भी उसकी वजह से नहीं होता है। ट्राउट मिनोज एंड हेरिंग्स हैव साइक्लाइड स्केल्स, यानी ये फ़िश की वो स्पीशीज़ हैं जिनके अंदर साइक्लाइड स्केल्स पाए जाते हैं। ये कुछ एग्जाम्पल्स आपको कोट की हैं। वाइल द टीनाइड स्केल्स कंटेन ऑलमोस्ट नो बोन, बींग कम्पोज ऑफ अ सर्फेस लेयर कंटेनिंग हाइड्रोक्सी एपाटाइट एंड कैल्शियम कार्बोनेट एंड अ डीपर लेयर कम्पोज मोस्टली ऑफ कोलेजन, टीनाइड स्केल्स रिजेंबल साइक्लाइड स्केल्स बट दे हैव कॉम लाइक टीथ ऑन देयर ओवरलैपिंग एज। टीनाइड स्केल्स आर द मोस्ट एडवांस्ड ऑफ ऑल द स्केल फॉर्म्स, दीज स्केल्स ऑल्सो इंक्रीज इन साइज एज द फिश ग्रोज प्रोड्यूसिंग रिंग्स। टीनाइड स्केल्स स्ट्रक्चर इज सिमिलर टू साइक्लाइड स्केल्स विद द एक्सेप्शन ऑफ टाइनी कॉम लाइक प्रोट्रूजन्स ऑन द पोस्टीरियर ऑफ द स्केल। तो आपने जैसे लास्ट स्लाइड में देखा था कि इनकी पोस्टीरियर साइड पे कुछ कॉम लाइक प्रोट्रूजन्स पाई जाती हैं, दीज आर नोन एज टीनाई, तो इसलिए इनको टीनाइड स्केल्स कहा जाता है। तो इनकी तकरीबन बाकी स्ट्रक्चर सारी सेम है, जस्ट साइक्लाइड और टीनाइड स्केल्स का बेसिक डिफरेंस ही ये टीनाई होने की वजह से है। दीज प्रोजेक्शंस अलाउ द फिश टू स्विम फास्टर। अब ये टीनाई होने की वजह से फिश की जो यानी कि जो वाटर के अंदर स्विमिंग है वो बहुत ज़्यादा फास्टर होती है। अब इसमें हम एग्जांपल्स कोट करेंगे वो फिशेस की जिनके अंदर टीनाइड स्केल्स पाए जाते हैं। दीज फिशेस इंक्लूड सनफिश, ड्रम फिश, बास एंड क्रैपी, दे हैव टीनाइड स्केल्स। सो इन दिस स्लाइड यू कैन सी द इमेज ऑफ सालमन फिश हैविंग द साइक्लाइड स्केल्स और राउंडेड स्केल्स। There is a variation of scales among various groups of fishes. Scales vary enormously in size, shape, structure, and extent, ranging from strong and rigid armor plates in fishes such as shrimp fishes and box fishes to microscopic. Scales are absent in some fishes like eels and angler fishes. The morphology of a scale can be used to identify the species of fish it came from. Because different species have different types of scales, like most bony fishes are covered with the cycloid scales. For example, salmon and carp, and fish with the tinnide scales include perches. Fish with the gainide scales include sturgeons and cars, etc. While cartilaginous fishes like sharks, skates, and rays are covered with placoid scales. Some species are covered instead by scutes. And other have no outer. Now in this slide you can see the images of bass and crappie fish which have tinnide scales. The bass is a name shared by many species of fish which includes both freshwater and marine species, and they all belong to the large order Perciforms or perch like fishes. The word bass comes from the Middle English bars meaning perch, so they are belonging to the perch fishes or Perciform fishes. While crappies are a genus Pomoxys of North American freshwater fish in the sunfish family Centrarchidae, both species in this genus are popular pan fish. And they have diverse diets including zooplanktons, insects and crustaceans. Now in this slide we will discuss about some species of fishes which lack scales. So some groups of fishes lack scales completely, including gobies and toadfish. Instead, these fishes are covered in a coating of slime, which will protect the fish from injury and ectoparasites. अब ये आप इस स्लाइड में साइड पे जो है वो गोबीज़ को देख सकते हैं, और इसके अलावा आप इसमें टोड फिश को देख सकते हैं जो आपको दिखाई गई है। ऊपर वाली साइड पे जो है वो गोबीज़ फिश हैं, नीचे जो है ये टोड फिश आपको दिखाई गई है। इनके ऊपर क्या होता है, स्लाइमी लेयर पाई जाती है जो इनकी प्रोटेक्शन करता है फ्रॉम एक्टोपैरासाइट्स, अदरवाइज दे डू नॉट हैव स्केल्स। द स्लाइम लेयर मे सर्व द एडिड फंक्शन ऑफ मेकिंग देम स्पेशली हार्ड फॉर अ प्रेडेटर टू ग्रैब होल्ड ऑफ। तो अब प्रेडेटर स्लाइम होने की वजह से, इनकी स्लाइमी बॉडी होने की वजह से, इनको पकड़ना भी उसके लिए मुश्किल होगा, इनको होल्ड ऑफ करना माउथ में भी मुश्किल होता चला जाएगा। इसके अलावा भी कुछ फिश स्पीशीज़ हैं जिनके अंदर स्केल्स नहीं पाए जाते, एंड दीज आर इलेक्ट्रिक रेज, कैट फिशीज एंड साइक्लोस्टोम्स, और क्लिंग फिशीज भी इसमें आ जाती हैं जिनके अंदर स्केल्स नहीं पाए जाते हैं। यानी कुछ ही फिश की स्पीशीज़ हैं जिनके अंदर स्केल्स नहीं पाए जाते हैं, मैं अगेन रिपीट कर रहा हूँ, उसमें आ जाती हैं इलेक्ट्रिक रेज, कैट फिशीज, साइक्लोस्टोम्स और क्लिंग फिशीज जो हैं, और इसके अलावा जो हैं ये जो आपको दो बताई हैं, गोबीज और टोड फिश।